ये सेंगुड़ के पत्ते हैं। ये सेंगुड़ का पत्ता है, सेंगुड़ का पत्ता है, सेंगुड़ का पत्ता है। मीठी नीम है ये, कोई इसे बकाइन भी कहता है। ये अमरूद का भी पत्ता है। इन तीनों को पाव भर पानी में 250 ग्राम पानी में चुराए। धीरे धीरे जब ये 50 ग्राम पानी रह जाए तो इसमें 3 अंडा मरीच डालकर और 1 चुटकी काला नमक रोज शाम सुबह काढ़ा पीने से औरत की बच्चेदानी अगर बाहर निकलती होगी तो बिना ऑपरेशन के 45 दिन में सदा सदा के लिए ठीक हो जाएगी। धन्यवाद।